हाय गाइस, मेरा नाम है तला और आज के अपन इस शॉर्ट वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि आप लोग अपने सेटिंग्स थोड़े से मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि आपको अगर रिंगटोन चेंज करनी है तो आप लोग यहाँ से चेंज कर सकते हैं, और अगर आपको कोई और उसके बाद भी डालना है तो आप लोग इधर से डाल सकते हो रिंगटोन। और यहाँ पे वॉइस मेल का भी ऑप्शन है, और यहाँ पे एयर ड्रॉप की भी आप लोग ट्यून चेंज कर सकते हो। यहाँ पे मैं ये रख रहा हूँ डिफ़ॉल्ट ओके। और यहाँ पे आप लोग अगर आप लोग इस तरह का ये बटन क्लिक कर दोगे ना तो जितना होगा चेंज होते ही वॉल्यूम आएगी आपको। तो यहाँ पे ये पूरे सेटिंग से आप लोग पढ़ सकते हो। सेंड मेल की हर ऑडियो चेंज कर सकते हो। सो भाई सब्सक्राइब करिएगा इस जल्दी से।